हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। तो देखिए मेरा, देखिए दुकान में अभी थोड़ा मोड़ा सामान देखिए रखा हुआ है। देखिए ये है दुकान। ये देखिए बाहर का नज़ारा। इधर देखिए बजरंगबली का वो नया मंदिर बन रहा है वो। इधर गली है, इधर रास्ता है। चलिए मैं दिखा रही हूँ मेरा रूम। ये मेरा रूम है, मेरा रूम है। मेरा घर में जो मंदिर है उनका दर्शन करिए। ये गणेश भगवान, लक्ष्मी माई के। हाँ कोई बा, हाँ कोई बा। हाँ जंजीरा लो। तो हेलो गाइस, तो चलिए मैं दिखा रही थी। देखिए रूम आई, देखिए किचन, अंदर में नल है। हाँ, रूपाली काम कर रही है किचन। अभी चूल्हा धरेगा। आई माता रानी का मंदिर पूजा हो गया है सुबह सुबह। बोलिए जय माता जी। इधर देखिए कल तुलसी पूजा था। तुलसी माँ को ऊपर उठा कर रख दी हूँ कि नीचे में रौद नहीं लगता है ना, इसलिए। आई झोपड़ी है हम लोग का, हम लोग झोपड़ी में रहते हैं। हम लोग का बिल्डिंग नहीं है। बहुत गरीब आदमी है, सबसे ज़्यादा गरीब आदमी है। ये देखिए हम लोग नींबू के गाछ है। ये देखिए। तो मैं दिखा दी अपना घर, दुकान का रास्ता, मंदिर, अपना किचन भी दिखा दी। हाँ, तो अब बताइए कि आप लोग भी कमेंट